आधारशिला रख रहे हैं और उन्होंने वहां एक भव्य मंदिर बनाने की योजना बनाई है शायद रिकॉर्ड समय में, क्योंकि शायद पिछले 25-30 सालों में उन्होंने सारे स्तंभ तराश दिए हैं स्तंभ ये वो सब कुछ पत्थर का सारा काम पत्थर का सारा काम तैयार हो गया है वो कहीं और रखा है और उन्हें सिर्फ साथ में जोड़ना होगा बाकी का ढांचा काफी तेजी से बन जाएगा आशा है कि 24 महीने या 30 महीने में यह भव्य मंदिर तैयार हो जाएगा और इस वायरस की स्थिति के कारण उन्होंने सिर्फ 150 लोगों को निमंत्रण दिया है। वरना शायद एक करोड़ लोग वहां होते एक से सवा करोड़ लोग इस मंदिर के खुलने या आधारशिला रखने के लिए वहां होते लेकिन सिर्फ डेढ़ सौ निमंत्रण भेजे गए हैं कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया जाएगा लोग उसे टेलीविजन पर देख सकते हैं या इंटरनेट पर देख सकते हैं तो मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से यह घटना एक मील का पत्थर है उन विवादों को हल करने के अर्थ में जो लंबे समय तक चलते रहते हैं बिना मतलब समाज में घाव की तरह पकते रहते हैं मेरे ख्याल से इससे बहुत से लोगों को शांति मिलेगी जबकि आपने राम के बारे में सवाल पूछा है ये तीरुगन दया चो चवम शोतम राम ये तीरुगन धयचूतवो हिनवं श्रोतमराम राम नातरमा भव सागरमिधनु नलिनधलक्षणराम राम नातरमा भव सागरमिधनु नलिनधलक्षण राम श्रीरघुनन्दन सीतारमण स्त्रितजनपोषक राम श्रीरघुनन्दन सीतारमण श्रितजनपोषकराम कारुण्यालय भक्तवरधनिनो कन्नदिकानुपुराम कारुण्यालय भक्तवरधनिनो न्नधिकानुपुराम क्रूरकर्मलु नेरकचे सति निरमुलञ्च कुराम क्रूरकर्मलु नेरकचे निरमुलञ्च कुराम धारिद्र्यमु परिहारमुयवे धैवसि कामणि राम धारिद्र्यमु परिहारमुसैयवे धैवसि कामणि राम वासवनुथ रामदासपोषक पोष वन्दनमयोध्य राम वासवनुथ रामदास वन्दनमयोध्य राम दासार्चित मा कयं सङ्घवे दाशरति रघुराम धासार्चित मा कभवयं सङ्घवे दाशरथि रघुराम राम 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 रा

Rama Rama Ram, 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 Ram.